दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ एक्सेल 90 सिरप के बारे में। यह एक कफ सिरप है। DWD फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा इसे बनाया जाता है। दोस्तों एक्सेल 90 सिरप को किस टाइप की कफ होने पर दिया जाता है, कफ के अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स होने पर इस सिरप को दिया जाता है, इस सिरप को लेते दौरान क्या क्या सावधानियां लेना है और इस सिरप की क्या क्या साइड इफेक्ट्स है, यही सब बातें मैं शेयर करने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए तो वीडियो को शुरू करता हूँ एक छोटा इंट्रो के बाद। अगर बात करें एक्सेल 90 सिरप की कंटेंट्स की, तो इसकी हर 5 ml में रहता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg और क्लोरफेनेरामाइन मेलिएट 2 mg। दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एक एंटीटासिप क्लास की दवा है। दोस्तों एंटीटासिप्स वो ड्रग्स होते हैं जो ब्रेन की कफ सेंटर की एक्टिविटी को डिक्रीज करते हैं और हमें कफ से राहत दिलाते हैं। फिनाइलेफ्रिन एक नेसल डिकॉन्जेस्टेंस क्लास की दवा है। यह नाक के अंदर मौजूद ब्लड वेसल्स को नैरो करते हैं और हमें बंद नाक जैसे प्रॉब्लम से राहत दिलाते हैं। क्लोरफेनेरामाइन एक एंटीहिस्टामिनिक दवा है। यह हिस्टामिन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं और हमें एलर्जिक सिम्टम्स से राहत दिलाते हैं। दोस्तों अगर बात करें एक्सेल 90 सिरप की यूजेस की, तो इसे मेनली ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए दिया जाता है। दोस्तों कोल्ड, फ्लू या किसी भी प्रकार के एलर्जी की वजह से होने वाला कफ को ठीक करने के लिए भी इस सिरप को दिया जाता है। दोस्तों यह सिरप एलर्जिक सिम्टम्स जैसे सीखना, नाक से पानी बहना, आँख से पानी आना, बंद नाक, इन सभी प्रॉब्लम से राहत दिलाते हैं। एक्सेल 90 सिरप की डोसेस पर्सन टू पर्सन अलग होते हैं। ये डिपेंड करते हैं पेशेंट की एज, बॉडी वेट और पेशेंट किस तरह से इस मेडिसिन को रेस्पॉन्ड करते हैं, इन पैरामीटर्स के ऊपर। इन्हीं पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर इस मेडिसिन को प्रेस्क्राइब करते हैं। डॉक्टर इसे दिन में 1 बार या 2 बार भी प्रेस्क्राइब करते हैं। दोस्तों इस सिरप को हमेशा खाना खाने के बाद में ही लेना चाहिए। दोस्तों इस सिरप को कभी भी खुद से ना ले। मेरा कोई भी वीडियो सेल्फ मेडिकेशन को प्रमोट नहीं करते हैं। कभी भी किसी भी मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर ले और डॉक्टर आपको जो डोज रिकमेंड करे उसी डोज को ही फॉलो करे। दोस्तों यह एक शुगर फ्री सिरप है। डायबिटिक पेशेंट भी इसे ले सकते हैं। अगर बात करें इसकी MRP की, तो इसके 100 ml सिरप आपको 115 रुपीज़ में किसी भी केमिस्ट शॉप या ऑनलाइन में आसानी से मिल जाएंगे। चलिए आप बात करते हैं इस सिरप की प्रिकॉशंस और साइड इफेक्ट्स के बारे में। मगर इससे पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करें। ऐसा करने से मैं आगे जितना भी वीडियोस अपलोड करते जाऊंगा उन सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और आप मेरे वीडियोस को देख पाएंगे। अगर बात करें एक्सेल 90 सिरप की प्रिकॉशंस की, तो इस सिरप को लेने से पहले इस सिरप की बोतल को अच्छी तरह से शेक जरूर करें। प्रेगनेंसी के दौरान इस सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर लें। इस सिरप को लेने के बाद ड्राइविंग ना करें। इस सिरप को लेते दौरान अल्कोहल को अवॉइड करें। लीवर के मरीज इस सिरप को ना लें, या अगर इसे लेना चाहते हैं तो डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर करें। किडनी के मरीज अगर इस सिरप को लेना चाहते हैं तो इसे लेने से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर करें। अगर बात करें एक्सेल 90 सिरप की साइड इफेक्ट्स की, तो इस सिरप को लेने से कुछ लोगों में कुछ साइड इफेक्ट्स दिखाई देते हैं। जैसे कुछ लोगों को नौजिया होते हैं, उल्टी होना, सरदर्द होना, रैशेस पड़ना, पेट में दर्द होना, डायरिया होना, चक्कर आना और नींद बहुत ज़्यादा आना, इस टाइप की कुछ प्रॉब्लम दिखाई देते हैं। दोस्तों एक्सेल 90 सिरप की यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको किसी दूसरी मेडिसिन के बारे में रिव्यू चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बी हैप्पी, बी हेल्दी, बाय बाय।